बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मिसेस काशिफ और आप देख रहे हैं हमारा चैनल काशिफ ऑन व्हील्स। जैसा कि आप जानते हैं कि सर्दियों के मौसम में नज़ला, ज़ुकाम और खांसी आम सी बात हो चुकी है, हर किसी को हो रही है। मेरे हस्बैंड को भी हुई है तो मुझे शांता देने लगी। मदर इन लॉ ने कहा कि ये मैं एक टिप बताती हूँ, उसके ऊपर अमल करो तो बहुत फ़ायदा होगा। इसलिए मैं आपको आज दिखा रही हूँ बना के। उनकी बहुत आजमूदा ये है बेसन वाली टिप्स जो हर घर में पाए जाते हैं। बहुत आसान है बनाने में भी। आइए अभी आपको दिखाते हैं। इसके लिए हमें जो चीज़ें दरकार हैं वो मैं आपको बताती हूँ। देसी घी 1 चम्मच, शक्कर 1 चम्मच या हस्बे ज़रूरत, सब्ज़ इलायची 2 कुटी हुई और ये है बेसन 1 चम्मच, पानी 1 कप। सबसे पहले घी 1 चम्मच जो था वो डाल देंगे, देसी घी। फिर जब गर्म हो जाएगा उसमें सब्ज़ इलायची 2 कुटी हुई, अब बेसन को डाल के थोड़ा सा भून लेंगे। जब खुशबू आने लगे तो इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के कर दें ताकि गुठलियां ना बने। अब ये इतना ब्राउन हो चुका है, इसमें हल्का हल्का पानी डाल दें, साथ साथ चम्मच हिलाना है। अब इसमें डाल देंगे शक्कर। अब थोड़ी देर पकने देना है ताकि ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। आप इसमें पानी की जगह दूध भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस इतना गाढ़ा नहीं करना, इस तरह का हो कि आप आराम से चुस्कियाँ लेके पी सकें और आपके गले को टकोर भी आ जाए। ये देखें हमारी इस टाइम गैस कम आ रही है ना, तो थोड़ा टाइम लग रहा है। अगर टाइम लग रहा है तो आप थोड़ी छेड़ा छाड़ी करके टाइम गुजार सकते हैं। ये मुझे लौंदरे मार रही हैं। लौंदरे आपको पता ना क्या होती हैं? ये नाखून से जो होती है ना, इसको पंजाबी में चूंडियां भी कहा जाता है। ये मैं इनके लिए तैयार कर रही हूँ ताकि इनकी सेहत जल्दी जल्दी ठीक हो जाए। कल ठंड में गए थे तो थोड़ा जुकाम हो गया। अब ये देखें हमने करीब से आपको दिखाया है, ये बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब मैं इसको कप में निकालूंगी और नीम गरम आप पिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत मज़ेदार है ये देखिए कितनी प्यारी लुक आई है इसकी, और पी के भी इंशाल्लाह बहुत जल्दी से आराम आ जाता है। ये इसी मकसद के लिए है, गला ख़राब और खांसी नज़ले ज़ुकाम के लिए। ये मुझे फ्लू भी हो गया और खांसी भी लग गई ठंड की वजह से, तो मेरी प्यारी बेगम ने ये बना के मुझे दिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत मज़े का है और बहुत ये यकीनन शिफा बख्श भी होगा इंशाल्लाह।
बहुत शुक्रिया आपका बेगम जान। थैंक यू। आपके घर में जो भी किसी को कोई फ्लू है या खांसी है, आप उसको ये टोटका बना के उसको दें, इंशाल्लाह फाका होगा। इतने कम अज्जा में जी। और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।